नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है VIP आयुर्वेद चैनल में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि खांसी क्यों होता है और क्या कारण से होता है, और खांसी को लेट से दिखाने पर डॉक्टर को क्या दिक्कत हो सकता है, और खांसी बहुत दिन से है और खांसी को इलाज नहीं कराने पर बहुत बड़ा बीमारी हो सकता है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इस लक्षण से आप अपने आप को मिलाइएगा, तो हम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। खांसी क्या कारण से होता है, यानी कि खांसी क्या कारण से हो सकता है और क्या वजह से हो सकता है, तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि खांसी क्यों होता है और क्या कारण होता है और उसको क्या लक्षण होता है। तो अच्छी तरीका से हम समझेंगे बारीकी से, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो आइए हम समझते हैं कि खांसी क्यों होता है। ठीक है, एलर्जी के कारण खांसी होता है। ठीक है, यानी कि एलर्जी होने पर खांसी होता है। और प्रदूषण से भी खांसी होता है, यानी प्रदूषण, हम धूल वगैरह चलते हैं रोड पर तो गाड़ी वगैरह से धूल उड़ता है, तो उस वजह से भी खांसी हो सकता है। ऐसा जगह हम काम करते हैं जहाँ प्रदूषण होता है, वहाँ पर उस वजह से भी खांसी होने का संभव रहता है। और साधारण जुखाम के वजह से भी खांसी हो सकता है। ठीक है, यानी गांजा पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, ये सब और करने से, धूम्रपान करने से भी खांसी होता है। खांसी दो प्रकार का होता है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी होता है। दो प्रकार का खांसी होता है। और इसका लक्षण क्या होता है, लक्षण से ही रोग को समझा जाता है और पकड़ में आता है। तो हम लक्षण से ही जानते हैं कि क्या रोग है। सांस लेने में परेशानी होना, यह लक्षण है। सांस लेने में परेशानी होना और खांसी के वजह से सांस लेने में दिक्कत होना, इसी भी वजह से होता है। और खांसी के वजह से सीने में दर्द होना, या दर्द होना, सीना में दर्द उठना। ठीक है, सांस खांसते खांसते काफ आना, यह सब लक्षण है। यानी कि खांसते खांसते काफ आना, यह सब लक्षण है। और उपचार हम क्या करेंगे, उपचार इसमें ज्यादा ठंडी के समय में है तो गर्म पानी पिएंगे और इसे अच्छी तरीका से कंट्रोल में खांसी आ जाएगा। और कंट्रोल में नहीं आता है तो VIP कंपनी में दवा आप ले सकते हैं, और दवा कौन कौन लेना है उस सब के बारे में हम बताते हैं। तो न्यू डिपो वाला भैया इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा और कौन सा कौन दवा चलाना है। तो हम आइए दवा के बारे में बात करते हैं। खांसी की बीमारी में क्या क्या दवा चलाना चाहिए, तो आइए हम इस वीडियो में बताते हैं। और तुलसी ड्रॉप देना है सुबह शाम 10-10 बूंद, और काउथ नील सिरप चलाना है सुबह शाम 1-1 चम्मच। और ज्यादा डोज बनाकर देना है तो नोनी जूस दे सकते हैं, नोनी दूध जूस देख सकते हैं। रिजल्ट इतना से हो जाएगा, मगर नोनी जूस बाद में चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं। और नोनी जूस के कैसे खिलाना है, 15 ml सुबह शाम खिलाना है। इसी प्रकार दवा चलाना है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करिएगा जरूर। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।